चंद एक घरेलू नुस्खे जो कि गला की खराश और खांसी के लिए निहायत मुफीद हैं। 1. गर्म पानी में नमक और हल्दी मिक्स करके पी लेना गला ठीक करता है। 2. गर्म दूध में शहद और हल्दी मिक्स करके पीना खांसी को राहत देता है। 3. नमकीन पानी से गरारे करना भी गला में पैदा होने वाली सोजिश के लिए नफा बख्श है। 4. शहद और नमक को मिक्स करके खा लेना खांसी को कम करने के लिए बेहतर है। 5. अदरक का कहवा खांसी के मरीज के लिए बेहतर है और तुलसी की गर्म चाय पीने से खांसी में इंतहाई फायदा होता है। 6. गर्म पानी में नमक की चम्मच डालकर भाप लेना भी गला को आराम देता है। 7. अंगूर खाने से गला ठीक हो जाता है। 8. सौंफ खाने से खांसी कम होती है।